ये शीशे वाली बिल्डिंग नहीं है, ये पसीने से खरी होने वाली कहानी है। जल्दी करो भाई, आज स्लैब डालनी है। शहर की हर बुलंद बिल्डिंग के पीछे किसी का तका हुआ जिस्म होता है। इस बिल्डिंग में कभी हम जैसा कोई नहीं रहेगा, लेकिन ये खरी हमारी वजह से होगी। ये सिर्फ बिल्डिंग नहीं, ये पाकिस्तान के मजदूर का सपना है।